हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोगों ने अपना लैपटॉप पूरा खोल दिया है। आज हम लोग इसको रिपेयर करने वाले हैं। इसकी हमने सफाई की है। अभी हम इसको फुल रिपेयर करेंगे, फिर से पहले की तरह कर देंगे। तो वीडियो को आप लोग एंड तक देखें ताकि आप लोग को भी अपने लैपटॉप को साफ़ करने में आसानी हो।
लैपटॉप को